अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुजाहिद गुपांग ते उम्मीद करें ना तुम सारे ठीक ठाक हो सो। दोस्तों अज मैं मौजूद हाँ अपने भाने ते असा इंशाल्लाह तो अच्छी नस्ल के जानवर दिखे सूँ। सब तो पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करे सो ताकि सारी हर रोज़ नवी आने वाली वीडियो तुसा तक ज़रूर पहुँचे। दोस्तों सारे नाल रहा सो इंशाल्लाह तो सारे जानवर दिखे ने माशाल्लाह बहुत ही अच्छी नस्ल के जानवर हैं। सब तो पहले तो दिखे ने हैं बकरियाँ, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी नस्ल दियाँ बकरियां। ये वो नस्ल है त्रै त्रै चार चार फल लेंदियां ते सारे ज़िला राजनपुर की मशहूर नस्ल है टैडी नस्ल जो आखते हैं। ये भी बहुत अच्छी नस्ल दियां। इन तो बाद वड्डे जानवर भी हैं, अच्छी नस्ल दियां गाय भी हैं, असां किने मंझा भी हैं। दोस्तों यह सारा शौक है, सारे जानवर उम्मीद करें ना तो आपको सारे जानवर और सारी वीडियो बहुत ही पसंद आई हो सी। दोस्तों सारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें सो। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।